कप जो यहाँ पे उसका आज इनिकाद हो गया। अभी प्रेसिडेंट जावेद अहमद भट्ट साहब का बहुत शुक्रगुजार हूँ और मैं पूरी ऑर्गेनाइजेशन को अप्रिशिएट करता हूँ, साहब के जिन्होंने इसमें हिस्सा लिया है, चाहे हेल्थ की तरफ से, चाहे पीएचडी डिपार्टमेंट है, चाहे मेडिकल डिपार्टमेंट है, उनको भी अप्रिशिएट करता हूँ। ये जो यहाँ पे टूर्नामेंट हो रहा है ये इंडस्ट्रियल की तरफ से हो रहा है और इंशाल्लाह जो भी यहाँ पे कुछ वर्क्स है जो इनकम्प्लीट है, चाहे वॉशरूम के हवाले, चाहे टॉयलेट्स के हवाले, चाहे ग्राउंड जो इनकम्प्लीट है, इंशाल्लाह इसमें जल्दी काम चालू हो जाएगा। मैं इंतजामिया से रिक्वेस्ट करता हूँ यहाँ पे जो भी इनकम्प्लीट वर्क है वो जल्द से जल्द शुरू किया जाए, ताकि जो भी सपोर्ट्स यहाँ पे हो वो अच्छी तरह हो, ताकि लोग जो यूथ ड्रग्स और गलत कामों की तरफ तवज्जो दे रहे हैं वो खेल की तरफ आ जाए। मैं इंतजामिया से रिक्वेस्ट करता हूँ जो भी काम पेंडिंग है वो जल्द से जल्द शुरू किया जाए।